हेलो पेरेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज की वीडियो उन पेरेंट्स के लिए है जिनका बच्चा 1 साल से छोटा है और उसको किसी भी रीज़न की वजह से खांसी हो गई है। सबसे पहले जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होती है खांसी के अराउंड वो ये है कि कफ सिरप दे दो। आप किसी भी स्टोर पे गए, किसी भी फार्मेसी पे गए और कफ सिरप ले आए, अपने बच्चे को देना शुरू कर दिया। कुछ टाइम के लिए तो बच्चा ठीक रहता है, बट खांसी जो है वो परमानेंटली ठीक नहीं होती। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि 1 साल से छोटे बच्चे को कफ सिरप देना बहुत ही अननेसेसरी है और बहुत ही हार्मफुल है। ये आपके बच्चे के लिए बहुत डेंजरस हो सकता है। सो लेट्स अंडरस्टैंड कि जो कफ सिरप में इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल हैं वो आपके बच्चे की हेल्थ को कैसे अफेक्ट कर रहे हैं। ये एक इंग्रेडिएंट नहीं है, 2 इंग्रेडिएंट नहीं है। आप कितने सारे कफ सिरप मार्केट्स में से ले लें, 1 साल के बच्चे के लिए मोस्ट ऑफ दैम सेफ नहीं होते हैं, क्योंकि आपके बच्चे का लीवर और किडनी अभी फुली डेवलप नहीं हुआ है कि वो उन ड्रग्स को मेटाबोलाइज कर सके। अब हम बात करते हैं वन बाय वन उन ड्रग्स की जो कफ सिरप में अवेलेबल है। जो मोस्टली अवेलेबल ड्रग कफ सिरप में पाई जाती है वो है डेक्स्ट्रोमिथार्फन। ये कफ को स्प्रेस तो करता है लेकिन बेबीज में ब्रीदिंग स्लो कर देता है, इसलिए एक्सट्रीम स्लीपीनेस और बच्चों में कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। दूसरा इंग्रेडिएंट रहता है कोडेन। ये एक ओपियोइड ड्रग है, मॉर्फिन, ओपियम, आप इसको कैसे भी रिलेट कर सकते हैं। ये ओपियोइड कैटेगरी से आता है। ओपियम, यू हर्ड इट राइट, ड्रग जो बहुत सारे लोग नशे के लिए भी यूज करते हैं। ये बेबी के लिए लाइफ थ्रेटनिंग रेस्पिरेटरी डिप्रेशन कॉज कर सकता है, इसलिए बहुत सारी कंट्रीज में इन्फेंट्स के लिए बैन है। तीसरा इंग्रेडिएंट रहता है एंटीहिस्टामिन्स। एंटीहिस्टामिन्स ज़्यादा नींद लेके आते हैं, बच्चे को इरिटेट कर देते हैं, सीजर्स का खतरा बढ़ जाता है या ब्रीदिंग इश्यूज क्रिएट करते हैं। फोर्थ, अल्कोहल। कुछ मात्रा में, लिमिटेड क्वांटिटी में अल्कोहल भी प्रेजेंट रहता है कफ सिरप को प्रिजर्व करने के लिए, जो आपके बेबी के डेवलपिंग माइंड के लिए, डेवलपिंग ब्रेन के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल रहता है। टी कंजेस्टेंस लाइक स्यूडो एफिड्रिन, ये हार्ट रेट को बढ़ा सकता है जिससे रेस्टलेसनेस या सीरियस इफेक्ट्स कोज हो सकते हैं। तो मेरा सजेशन ये है कि आप 1 साल से छोटे बच्चे को बिल्कुल भी कोई ड्रग ना दें रिलेटेड टू दिस, कि आपको कफ सिरप देने की ज़रूरत ही नहीं है। अब आपका क्वेश्चन आता है कि अगर हम कफ सिरप ना दें तो खांसी कैसे ठीक होगी। आपने बोला है कि हनी भी हम बच्चे को नहीं दे सकते हैं क्योंकि हनी गले को सूद करता है, तो पेरेंट्स सोचते हैं कि हनी दे देते हैं, बट हनी से बोtulism का खतरा बढ़ जाता है। तो बहुत सारे पेरेंट्स इन्फॉर्म्ड हैं कि हमें बच्चे को 1 साल से नीचे के बच्चे को हनी नहीं देना है। अब नेचुरल रेमेडीज आप क्या यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट है, आप नेजल सैलिन ड्रॉप्स यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी ड्रग, कोई भी मेडिसिन नहीं होती, ये सिर्फ नमक का पानी होता है। जब आप नाक में डालते हैं तो नाक को थोड़ा इरिटेट करता है जिससे बच्चे को छींक आती है, जो म्यूकस है वो सारा बाहर निकल जाता है। या फिर संक्शन ट्यूब्स आती हैं जिसको जो नाक में वैक्यूम क्रिएट करती है और जो म्यूकस अटैच है उसको खींच लेता है। दूसरा, आप ह्यूमिडिफायर या स्टीम यूज़ कर सकते हैं जिससे कंजेशन में या कफ में रिलीफ आता है, क्योंकि जो मॉइस्चर है आपके रूम का ये उसको रेगुलेट करके रखती है ताकि बच्चे में ब्रीदिंग इश्यूज ना हो। फिर थर्ड है, हाइड्रेशन मेंटेन करना है। अगर बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो आप उसको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिलाएं। ब्रेस्ट मिल्क या फिर फॉर्मूला मिल्क भी हाइड्रेशन अच्छा रखता है, सो डोंट यू वरी अबाउट दैट। कंफर्टेबल स्लीप पोजीशन, अगर आप उसका हेड को थोड़ा सा एलिवेट करेंगे तो वो बेटर तरीके से सो पाएगा क्योंकि उसकी ब्रीदिंग पोजीशन अच्छी रहेगी। इंडिया में इस चीज़ से रिलेटेड बहुत ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन है कफ सिरप से। हम उसको पहले ही इतनी ज़्यादा ड्रग्स से इंट्रोड्यूस करा देते हैं कि बाद में सारी की सारी ड्रग्स बॉडी के ऊपर काम करना बंद कर देती है। इसलिए एज अ मेडिकल साइंस प्रोफेशनल मेरा आपको सिर्फ यही सजेशन है कि आप जब भी कोई मेडिसिन बच्चे को दे रहे हैं, सो प्लीज स्पीक विद योर डॉक्टर फर्स्ट एंड ओनली देन इंट्रोड्यूस एनी sort of drugs to your baby. Thank you for watching. Bye bye.